माय चैनल। आपका मेरे चैनल में स्वागत है। मेरे साथ चढ़ चुकी है इस वक्त। तो जैसा कि हमने वो वहाँ पर जमने रख दिया था तो वो जम चुका है। इट्स सो मैनी ब्यूटीफुल हार्ट शेप। बहुत अच्छा भी मुझे क्रम्बल करके दिखाएंगे आपको। देन ये भी जम चुका है। हमें इसे कैसे उतारनी तो बिल्कुल चिपक गया है इसमें। हमने बहुत कोशिश करी थी उतारने की बट ये उतरा ही नहीं। तो नहीं उतरेगा ये, पता है हमें। मैंने तो ऑफली इस पर जो है ना सूख लिया, हम थोड़ा इसमें वाटर डालेंगे जब भी उतरेगा। बट हमें ऐसा चाहिए नहीं ना, बहुत कोशिश कर ली हम सब ने इनको उतारने के अंदर है। अरे मुझे जब भी उतारना चाहिए था बट ये जब उतरना ही नहीं अंदर अभी भी ये नहीं उतरा। और देखिए थोड़ा उतर रहा है, जैसे गायब हो गया है ना गाइस। एंड देन मैंने भी एक और पार्सल ऑर्डर करा है फ्रॉम इंडियन के लिए, अगर आप, और मैं अभी आपको दिखाती हूँ। तो इस बार तो मैंने थोड़ा ज़्यादा 50 ग्राम ऑर्डर कर दिया, बट इस बार इनकी जो पैकिंग है ना मस्त है। मैंने वही नाकुमत ऑर्डर कराया है उससे। ये देखिए, आप पीछे देखिए कितना मतलब अच्छा टूटा है जमा। चलिए फ्लाइट को ना क्रम्बल बना देती हूँ। आपको हेडफोन्स नहीं है मेरे पास, इसको अभी तो ज़्यादा अच्छी आवाज़ नहीं आएगी, बट आज तो ज़रूर आपको ऐसी बात है। इट्स टू मच हार्ड। थोड़ी सी क्रिटिक कम रह गई थी ना, बट इस बार जो बनाएंगे उसमें बिल्कुल भी क्रिटिक कम नहीं रहने देंगे। ओके गाइस, तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट में बताना। एंड देन वीडियो थोड़ी छोटी है इस बार, बट क्योंकि मुझे आपको यही दिखाना था। एंड देन मुझे आपको यही भी दिखाना था कि अगर इधर क्रम्बल साउंड, और अगर आपको ये क्रम्बल साउंड बहुत ही ज़्यादा पसंद है तो मुझे कमेंट बताना, किसी दिन क्रम्बल वीडियो भी बना ही लूँगी। ये गाइस आज के लिए कितने, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। बाय गाइस।